अस्सलाम वालेकुम तमाम हज़रात, कैसे हैं। उम्मीद करता हूँ खैर खैरियत से होंगे। तमाम हज़रात के लिए मैंने ये पहली वीडियो बनाई है जो कि मैंने एक स्टार्ट किया है एडिटिंग के हवाले से, ख़ास तौर पे नात के हवाले से मैंने ये एक सेशन स्टार्ट किया है। सेशन 1 में मैं उन लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ जो कि बहुत ज़्यादा एडिटिंग नहीं कर सकते। उनको सिंपल सी एक मैं एप्लीकेशन बताऊंगा, वो वहाँ से जाके उस पे वीडियो बनाएं या कोई भी वीडियो है उसमें ऐड करें और उसके बाद आपके साउंड इफ़ेक्ट जो है थोड़े बहुत हैं उस एप्लीकेशन से आ जाएंगे। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सिंपल आपने प्ले स्टोर पे जाना है और नाम ये मैंने पहले सर्च किया हुआ है वीडियो वॉइस चेंजर, आपने इस पर क्लिक करना है और ये है ऑप्शन आ रहा है इस वीडियो वॉइस चेंजर फॉर वीडियो साउंड, इस पर क्लिक करें और इसको इंस्टॉल करते हैं जी। मेरे पास थोड़ा सर्विस का भी इशू है। ये जी इंस्टॉल हो रहा है आपके सामने, आप चेक कर सकते हैं। 65 72 81 आपके सामने सब कुछ होगा। ये मैं इसको ओपन कर लेता हूँ यहाँ से ही। सबने आपने पहला काम ये करना है, जब एप्लीकेशन ओपन हो तो आपने मोबाइल को ऑटो रोटेट पे लाजमी मूव कर लेना है। ये सबसे बड़ा काम। ये स्टार्ट पे आ गए, आप वीडियो रिकॉर्डिंग करनी है तो आप यहाँ से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। ठीक है, आपने वीडियो ऐड करनी है तो आपका डेटा ऑन होना चाहिए। तो हम कोई भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर लेते हैं। ठीक हो गया, तो हम वीडियो रिकॉर्डिंग में देख लेंगे। मैं अपनी वीडियो तो नहीं बना रहा, लेकिन मैं फिर भी आपको बता देता हूँ। ये वीडियो रिकॉर्डिंग में ये मोबाइल मूव हुआ तो मैं इसको स्टार्ट लेता हूँ। ठीक है, यहाँ पे अब आपने इको वाला ऑप्शन ये सिलेक्ट कर लें, ये प्रोसेस होगा। दिल ये आपने चेक किया है। यहाँ पे अब आप इसको 3 ऑप्शन है व्हाट्सएप पे या वैसे भी जहाँ भी आप सेव करना चाहें कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। इसी तरह मैं आपके लिए सेशन 2 में इससे मज़ीद अच्छी एप्लीकेशन लेके आऊँगा। आप हज़रात सबसे पहले मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें।